दरमियान मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने नागपुरकरान आवाहन किया नागपुर के महल इलाके में जिस प्रकार से तनाव की स्थिति निर्माण हुई ये बहुत ही निंदनीय है जिस प्रकार से कुछ लोगों ने पत्थरबाजी की है पुलिस पर भी पत्थर फेंके हैं ये बिल्कुल गलत है मैं स्वयं इन सारी घटनाओं पर नजर रखकर हूं मैंने पुलिस कमिश्नर को यह कहा है कि कानून व्यवस्था बनाने के लिए जो भी कड़े से कड़े कदम उठाने की आवश्यकता हो उठाए जाए और शांति को बनाया जाए अगर कोई दंगा करता है कोई पुलिस पर पत्थर फेंकता है कोई समाज में तनाव निर्माण करता है तो ऐसे सभी लोगों के ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और मैं सभी को अपील करता हूं कि नागपुर एक बहुत ही शांतिप्रिय इस प्रकार की नगरी है यहाँ की शांति भंग न हो इस प्रकार से सभी लोगों ने व्यवहार और बर्ताव करना चाहिए और कोई भी अगर इस प्रकार से तनाव निर्माण करने का प्रयास करेगा तो उसके ऊपर बहुत कड़ी कार्रवाई की जाएगी नागपुर महाल भागा मधे जी कहीं घटना घड़ेली है ती अतिशय अयोग्य है अशा प्रकार जमावजमा होगड़फेक हो अत्यंत तो चुकी है माझी नागपूरकरांना विनंती आहे की सर्वांनी कायदा आणि सुव्यवस्थेचं पालन करावं नागपूर शहर हे एकोप्याने राहणारं शहर आहे त्यामुळे कोणीही शांतता भंग करू नये मी स्वतः या परिस्थितीवर पूर्ण नजर ठेऊ नये नागपूरच्या पोलिस आयुक्तांना स्पष्टपणे सांगितलेलं आहे की जे दंगे करत असतील त्यांच्यावर कडक कारवाई केली पाहिजे पोलिसांवर जर कोणी हमला करत असेल तर ते देखील अतिशय गांभीर्याने घेतलं जाईल त्यामुळे सर्वांना माझी विनंती आहे की या ठिकाणी सर्वांनी शांतता ठेवावी